राइट बच्चा? यस यस हु हैज डिस्कवर्ड दिस हु डिस्कवर्ड दैट मैग्नेटिक फील्ड इज प्रोड्यूस्ड बाय अ करंट कैरिंग कंडक्टर ऑफ कोर्स इट इज बाय हुम बच्चा ओर्स्टेड राइट यस सो ओर्स्टेड he was the first in fact the name of the scientist Hans Christian Oersted so he was verifying Ohm's law right so what he did bachcha he took one conductor so we'll take it as conductor AB so across this he connected electrolytic cell in short he has connected the cell so you know that when cell is connected we apply potential difference So wire will have some resistance, right? So you can take the resistance of the wire to be R, and the current will flow from positive to negative terminal of the cell. Right, bachcha? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. So it is not purposefully placed. So very close to this, there was a magnetic needle. Right. So you got a magnetic needle here. Right. So it is not purposefully placed. This you have to keep it in mind. So when switch is suppose if I place a switch here, yeah, key here. So when the key is plugged in, the current flows. So it is observed that this needle it gave deflection. And you know that when the needle will deflect, bachcha, when it experiences torque. When it will experience torque, obviously when it is placed in external magnetic field. So it means there is some magnetic field. Because of that, it is deflected. You agree with me? Yes. Yes. So obviously there is no source of magnetic field other than this, you know, system. So ultimately, Oersted understood this current-carrying conductor. It's producing magnetic field. And because of this magnetic field, the needle will experience torque. And because of torque, it is getting deflected, right? Now, obviously, you wanted to confirm it. So obviously, if you are, you know, in the place of Oersted, what you would have done? Definitely, you have taken one more cell and you would have connected in series. Yes or no? Yes. So the same thing it is done by Oersted. So what he did? He increased the value of V, right? So obviously V increased means I also increases. Yes or no, bachcha? Yes. Yes. Because wire is the same, resistance will remain the same. So it is observed that the deflection is more than the earlier one. More than the earlier one, right? So it is a clarification that current carrying conductor is producing magnetic field. Bachcha, is it okay? Yes. Yes. Yes, sir. So he gave the first conclusion. A current carrying conductor produces magnetic field around it. Then he wanted to see whether the magnetic field you know depends on current or not so he increase the voltage increase the current deflection is more he decrease the voltage current is less the deflection is less it means the strength of the magnetic field the strength of magnetic field depends on strength of current yes or no bachcha yes sir yes sir depends yes sir Yes, strength of current. And third, see, magnetic field, it has got direction. So ultimately, he wanted to check whether it depends on the direction of current or not. So what he did, now the current is in clockwise direction. So if I reverse the polarity, you know that current will flow in opposite direction. Anti-clockwise. Right? Anti-clockwise. So if current ka direction is reversed, then it is observed that the deflection in this needle it is on the opposite side right it means magnetic field see opposite side means torque direction is reversed now initially the torque was in clockwise direction now it is in anti clockwise direction you agree with me
Yes, sir. Yes. Yes, sir. That will happen when the direction of magnetic field is reversed. It means it is very clear when direction of current is reversed, current is reversed, the direction of magnetic field also reverses. The direction of magnetic field also gets reversed. This is given by Oersted. Is it clear, bachcha, everybody? Yes. Yes, sir. Yes, sir. Just a second, bachcha. Blur hai kya? Ek minute. Yes, sir. Yes, sir. Wait. Thoda blur. Just a second. I will log in again. देखो बच्चा ठीक है yes, yes, sir. Yes, sir. Okay, बच्चा फाइन तो तीन पॉइंट्स उसने बोल दिया है बट उसको पता नहीं चला कि कितना मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है ये जस्ट कंफर्म करंट कैरिंग कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है और वो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ इट डिपेंड्स ऑन स्ट्रेंथ ऑफ करंट राइट एंड जब हम लोग करंट का डायरेक्शन चेंज करते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन भी चेंज होता है राइट सो दिस आर द कंक्लूजन गिवन बाय ऑर्स्टेड इज इट ओके बच्चा यस सर यस सर बट कितना होगा वो बताया नहीं है राइट सो ही एक्सप्लेन दिस थिंग्स टू हिज फ्रेंड्स लाइक यू नो एम्पियर था देन बायोट था सवर्ट था तो उनको एक्सप्लेन किया तो उन्होंने वर्क किया उसके ऊपर Then they derived the first law that is called Biot-Savart's law. कौन सा law है बच्चा? Biot-Savart's law. जिससे हमको पता चलता है कि एक वायर एक पॉइंट में कितना स्ट्रेंथ मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है. स्ट्रेंथ ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड एट ए पॉइंट मैग्नेटिक इंडक्शन बोलेंगे उसको. क्या बोलेंगे? मैग्नेटिक इंडक्शन, राइट? Yes. ठीक है. उसके बाद एम्पियर ने भी काम किया. सो उसने और मॉडिफाइड लॉ लेके आया दैट इज एम्पियर सर्किटल लॉ राइट सो बेसिक लॉ इसमें ऑब्वियसली बायोट सावर्ट्स लॉ है एंड इसका जो एक्सटेंडेड लॉ है वो एम्पियर्स लॉ है एंड ए चैप्टर में हम लोग दोनों पढ़ेंगे राइट इज इट ओके इधर तक समझ में आया यस सर यस सर अभी हम लोग मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कितना कैसा रहेगा देखने के लिए ऑब्वियसली हम लोग राइट एंड थम रूल यूज करते हैं राइट It is right and thumb rule. कोई स्टेटमेंट बता सकते हो बच्चे इसका? कर्ल फिंगर्स डायरेक्शन ऑफ करंट देखा था. थंब वाला फिंगर कंडक्टर की सॉरी डायरेक्शन दिखाता है. Exactly. थंब वाला फिंगर. बराबर. So if there is a wire, of course carrying current in upward direction. ठीक है? Current upward direction. तो आपको क्या करना है इसको राइट हैंड में लेना है राइट एंड ऐसा लेना है कि थंब शुड शो द डायरेक्शन ऑफ करंट राइट बच्चा यस सर यस सर फाइन तो ऐसा ही डायग्राम एग्जैक्ट आना ऐसा जरूरी नहीं है ठीक है तो ऑब्वियसली थंब विल शो द डायरेक्शन ऑफ करंट ए कर्व्ड फिंगर जो है इट शोज द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड राइट यस यस सर मतलब आपको स्टेटमेंट लिखना है तो ऐसा लिखो होल्ड ए करंट कैरिंग कंडक्टर इन राइट हैंड इन सच ए मैनर थंब शुड शो द डायरेक्शन ऑफ करंट एंड द कर्व्ड फिंगर इफ थंब शोज द डायरेक्शन ऑफ करंट देन द कर्व्ड फिंगर विल शो द डायरेक्शन ऑफ व्हाट बच्चा मैग्नेटिक लाइन्स सर सर स्क्रीन को पिन करवाओ ना एक मिनट मैं होस्ट नहीं हूँ ना बच्चा सर वो हम लोग खुद भी पिन कर सकते हैं स्वाइप करके वो आपके स्क्रीन के ऊपर डबल टैप अभी कर दिया है मैडम ने देखो नहीं आ रहा है वो नहीं नहीं अभी कर दिया है स्पॉटलाइट कर दिया है बच्चा देखो हाँ सर आ गया सर हाँ ठीक है
बच्चा स्टेटमेंट समझ में आया राइट हैंड रूल्स का? यस सर। यस ठीक है। अभी फोर्स बिटवीन टू पैरेलल करंट कैरिंग कंडक्टर्स ट्रिपल सी है राइट। तो हम लोग ने ये भी ऑब्जर्व किया राइट, ये तो चलो हम लोग ने मैग्नेटिक फील्ड और करंट का बारे में बात की। अभी सपोज दो कंडक्टर है, तो इसको कंडक्टर वन ले लो सी वन, इसको सी टू ले लो। दोनों में करंट का डायरेक्शन सपोज सेम डायरेक्शन में है, तो जब दोनों का करंट सेम है तो इसको हम लोग लाइक करंट बोलते हैं राइट। एंड सपोज और एक सिचुएशन लिया जिसमें एक ऊपर जा रहा है करंट, एक नीचे जा रहा है, तो ऑब्वियसली इसको आप नाम क्या बोलेंगे बच्चा? अनलाइक करंट। अनलाइक करंट करंट्स राइट, अनलाइक करंट्स। तो इट इज ऑब्जर्व्ड दैट ये जो जब करंट में यू नो करंट का डायरेक्शन दोनों में सेम होता है, सो इट इज ऑब्जर्व्ड दैट देखो फर्स्ट करंट कैरी कर रहे तो वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, तो इसका मैग्नेटिक फील्ड जो है इसके लिए एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, तो इसके ऊपर फोर्स लगेगा राइट। तो ये इसको अट्रैक्ट करेगा विद सर्टेन फोर्स एफ, ये भी इसको अट्रैक्ट करेगा विद सर्टेन फोर्स एफ। इसका मतलब ये दोनों अट्रैक्ट करता है एक दूसरे को राइट, इधर अट्रैक्शन आएगा राइट। एंड ऑब्वियसली इधर क्या होगा? रिपल करेगा ना, सब पहले वाले में रिपल करता है ना? नहीं नहीं बच्चा, करंट में क्या होता है लाइक करंट है तो दोनों अट्रैक्ट करता है, दे कम क्लोज राइट। सर शायद से वो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी में हम लोग थोड़े कंफ्यूज हो गए थे, मैग्नेटिक में बोलते हैं ना लाइक हुआ तो रिपेल होता है। राइट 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 राइट। ये बच्चा लाइक करंट मतलब करंट का डायरेक्शन यू नो सेम है तो दे अट्रैक्ट ईच अदर राइट। सो इधर रिपल्शन होगा, दिस इज रिवर्स ऑफ दैट ठीक है। और इसका भी डेरिवेशन हम लोग आगे जाके करेंगे, तो इसको मैं खाली इंट्रोडक्शन दे रहा हूं। देखो ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहा है, ये तीन पॉइंट। मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन हमको राइट एंड रूल से पता चलता है। जब दो कंडक्टर है तो ऑब्वियसली ये इसको पर मैग्नेटिक फोर्स देता है, ये इसको पर देता है, बट दोनों फोर्स का डायरेक्शन टूवर्ड्स ईच अदर, मतलब ये नजदीक आने वाला है नजदीक, इसके लिए अट्रैक्शन होता है, ये दूर जाने वाला है तो इसके लिए इसको रिपल्शन राइट। यस सर। यस सर। बच्चा इधर तक समझ में आया? कौन सा नहीं समझा बच्चा? सर रिपल्शन और अट्रैक्शन। हाँ बच्चा देखो अभी मैं आपको कुछ रीजन तो नहीं बताया, मैंने ये बताया है। देखो बच्चा इतना याद रखो आप, सपोज मैंने आपको समझ लो दो बॉडी है बच्चा, एक बॉडी में करंट पास कर रहा है मतलब वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा राइट, दूसरा बॉडी है जिसमें करंट नहीं है तो उसमें मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं करता है। अभी जब मैं दोनों को एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखता हूं, अभी जो बॉडी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है उसका मैग्नेटिक फील्ड एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के साथ इंटरैक्ट करेगा और वो बॉडी पे फोर्स लगेगा। इतना समझा? सर रिपीट करो नहीं वाला आवाज। बच्चा सुनो सुनो, सपोज मान लो मैं मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता हूं, मैं मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता हूं और तुम मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं करता है, हम दोनों को डाल दिया एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में, तो क्या होगा? मेरा मैग्नेटिक फील्ड जो है एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के साथ इंटरैक्ट करेगा और मेरे ऊपर फोर्स लगेगा उसका राइट। अभी तुम मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं करता है तो तुमको एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखेगा तो तुमको कुछ नहीं होगा क्योंकि तुम्हारा मैग्नेटिक फील्ड खुद का नहीं है। Yes, sir, yes. अभी बच्चे इधर आते हैं हम लोग, बच्चे देखो ये भी करंट क्या कैरी कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं, तो ये भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, ये भी करेगा, बट इसका मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इसको फोर्स लगेगा, वैसे इसका मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इसको फोर्स लगेगा। अब ये दोनों फोर्स का डायरेक्शन टूवर्ड्स ईच अदर है, तो इसके लिए मैंने बोला कि दोनों नजदीक आता है तो ये फोर्स अट्रैक्टिव नेचर रहेगा राइट। सर टूवर्ड्स ईच अदर कैसे आएगा? हाँ बच्चा देखो ये मैंने बोला आपको, this is you have to take it for granted, इसका reason आगे जाके हम लोग देखने वाले हैं, समझ में आया? Yes sir, समझा। अभी देखो आपको मानना पड़ेगा, without base मैं आपको बोल भी नहीं सकता कि सर ऐसा कैसा हो रहा है। Now you have to take it for granted, like current
अट्रैक्ट करता है एंड अनलाइक करंट क्या करता है बच्चा, रिपल करता है, राइट। बट अभी आपको थोड़ा बहुत तो हिंट आया होगा कि ये फोर्स इसके लिए लग रहा है क्योंकि देखो सेकेंड कंडक्टर खुद मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहा है, तो वो मैग्नेटिक फील्ड सेकेंड के लिए इंटरनल है बट फर्स्ट के लिए एक्सटर्नल है। वैसे ही फर्स्ट कंडक्टर भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है बट वो मैग्नेटिक फील्ड फर्स्ट के लिए इंटरनल है, सेकेंड के लिए एक्सटर्नल है, बराबर है? यस सर। इसका मतलब फर्स्ट कंडक्टर सेकेंड कंडक्टर का मैग्नेटिक फील्ड का वजह से उसके ऊपर फोर्स लगता है और सेकेंड कंडक्टर को फर्स्ट कंडक्टर का मैग्नेटिक फील्ड का वजह से फोर्स लगता है, बट इधर फोर्स का डायरेक्शन टूवर्ड्स ईच अदर है, इसके लिए अट्रैक्शन आता है, अट्रैक्टिव फोर्स बोलेंगे एंड ऑफ कोर्स इधर रिपल्सिव फोर्स बोलेंगे। और ये क्यों होता है वो सब आगे जाके हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। इज इट ओके? यस सर। यस फाइन बच्चा, लिख लो इसको कंप्लीट करो। सो अट्रैक्टिव फोर्सेस एंड रिपल्सिव फोर्सेस। सब ब्लर है। व्हिच इज इट ब्लर? यस सर। यस यस सर। आज के सब ब्लर है। जस्ट अ सेकंड। यस। Is it okay now? Yes. Yes, sir. Okay.
डन सर ओके सो एवरीबॉडी फिनिश्ड यस सर ओके देन सो डन हाँ बच्चा नहीं हो गया बस वही बोल रहा है ठीक है फाइन सो वी हैव फिनिश्ड विद इंट्रोडक्शन पार्ट ऑब्वियसली इधर जो भी हो रहा है वो मैग्नेटिक फोर्स का वजह से हो रहा है so the first topic in this chapter which we will discuss that is going to be the magnetic force right so hum log magnetic force ka bare mein baat karenge otherwise instead of magnetic force I can definitely talk about a force referred as Lorentz force right मतलब बच्चा लॉरेंस फोर्स वो फोर्स है जब एक मूविंग चार्ज दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में रहेगा दोनों तभी उसके ऊपर जितना भी फोर्स लगता है उसको हम लोग लॉरेंस फोर्स बोलते हैं राइट राइट बच्चा सर रिपीट करो बच्चा एक मूविंग चार्ज सपोज या एक चार्ज मूव हो रहा है इन इलेक्ट्रिक फील्ड एज वेल एज मैग्नेटिक फील्ड दोनों अवेलेबल है तो उसको पर जितना भी फोर्स लगता है उसको हम लोग लॉरेंस फोर्स बोलेंगे इज इट ओके यस सर ठीक है तो अब लोग हम लोग डायरेक्टली उधर नहीं जाएंगे फर्स्ट बात करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड का वजह से जो फोर्स लगता है उसका बात करेंगे राइट सो मान लो या द फोर्स एक्टिंग ऑन on a charged on a particle having charge q right in an external having charge q moving with velocity v in an external electric field jiska intensity e le raha right is given by bacha abhi aapko thoda concepts you know dekhna padega maan lo ki abhi maine idhar you know isko move karwa raha hu maan lo bacha ye electric field hai theek hai this is going to be the direction of electric field मैंने दो चार्ज लिया है एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव अभी ये दोनों चार्ज रेस्ट पे हैं ये एक सिचुएशन है देन इधर इलेक्ट्रिक फील्ड है इधर पॉजिटिव चार्ज है मान लो ये मूव हो रहा है विद वेलोसिटी वी ये नेगेटिव चार्ज है ये भी मूव हो रहा है विद वेलोसिटी वी राइट इसका मतलब इट्स मूविंग हियर राइट बराबर है यस यस हाँ बच्चा अभी देखो आपको यह पता है चार्ज स्टेशनरी होने दो या मूव होने दो दोनों टाइम वो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा खुद का राइट इट हैज गॉट इट्स ओन इलेक्ट्रिक फील्ड यस और नो यस इसका मतलब चार्ज स्टेशनरी है तो भी वो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा चार्ज मूविंग है तो भी इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा तो ये खुद इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड इसका साथ इंटरैक्ट करेगा जो एक्सटर्नल है तो डेफिनेटली इन दोनों के ऊपर फोर्स लगेगा रेस्ट पे तो भी लगेगा मूविंग है तो भी लगेगा अच्छा समझा यस अभी आपको ये देखना है देखो बच्चा इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव रहता है अभी ये पॉजिटिव है तो ऑब्वियसली इसके ऊपर जो फोर्स लगता है इट इज गोइंग टू बी इन द डायरेक्शन ऑफ फील्ड लगेगा बट नेगेटिव चार्ज के ऊपर opposite to the direction of field lagega barabar hai yes sir yes and idhar bhi wahi hoga bachcha idhar force obviously kyunki electric field ka direction plus to minus hai matlab positive charge se negative charge pe jata hai to iska matlab idhar bhi force in the direction of field hoga and obviously idhar opposite to the direction of field hoga right situation samjha yes yes matlab ye zaruri nahi hai ki wo move ho raha hai ki nahi ho raha फोर्स जब वो मूव हो रहा है या स्टेशनरी हो रहा है तो फोर्स का वैल्यू तो पक्का सेम रहेगा राइट
तो अभी फोर्स कितना होगा वो देखने के लिए, देखो इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी जो है सबको पता है, इट इज फोर्स अपॉन चार्ज, यूनिट चार्ज, यस सर, राइट, या इसको ऊपर मैंने मान लिया कि चार्ज क्यू है, राइट, तो ये क्यू है, ये माइनस क्यू है, वो बाद में देखेंगे, राइट, तो मान लो कि चार्ज क्यू है, तो फोर्स का वैल्यू डोंट यू थिंक इट इज क्यू इनटू ई होगा, यस, राइट, यस सर, अभी फोर्स वेक्टर है तो इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी भी वेक्टर है, सो दिस विल बी द एक्सप्रेशन फॉर फोर्स एक्टिंग इन व्हाट एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड फॉर स्टेशनरी चार्ज एज वेल एज मूविंग चार्ज, इज इट ओके, यस सर, यस सर, तो बच्चा देखो अभी इधर क्लैरिफिकेशन दे रहा हूं मैं, क्लैरिफिकेशन ये है, सपोज चार्ज पॉजिटिव है, फॉर पॉजिटिव चार्ज, सो फॉर पॉजिटिव चार्ज ऑब्वियसली क्यू का वैल्यू पॉजिटिव होएगा, एंड तुम कैसे लिखेगा, एफ बार इज इक्वल टू प्लस क्यू ई बार लिखेगा, एंड आपको पता है प्लस का मतलब एफ और ई का डायरेक्शन सेम है, एफ और ई का डायरेक्शन सेम है, आई होप यू गेटिंग, यस यस, अभी फॉर नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव क्यू ई बार आएगा, बराबर है बच्चा, so negative charge obviously this f bar will be equal to minus q e bar, iska matlab opposite direction, ye bhi zaruri hai ki charge kaun sa hai, positive hai ki negative hai, positive hai to in the direction of field lagega, negative hai to opposite lagega, is it okay, yes, yes. Sir, wo matlab sir wo charge matlab ek stationary tarike se move ho raha hai ki random move hai, kaun sa, idhar, ha sir, हाँ बच्चा अभी देखो रैंडम मूव हो रहा है, देन हम लोग को देखना पड़ेगा कि देखो ये फोर्स जो है ना, देखो अभी ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है, ठीक है, और ये ऐसा मूव हो रहा है, वेलोसिटी इधर है, तो फोर्स इधर नहीं आएगा बच्चे, इलेक्ट्रोस्टैटिक का फोर्स इन द डायरेक्शन ऑफ फील्ड ही आएगा, तो ये फील्ड का, ये फोर्स की वजह से इसका पाथ क्या होगा, ऐसा जाने वाला ऐसा आएगा वापस, राइट, यस बच्चा, इधर वेलोसिटी फॉर्मूला में कुछ वेलोसिटी कुछ है क्या, नहीं है ना, नो सर, नो, तो मतलब वो किधर मूव हो रहा है उससे कुछ लेना देना नहीं है, राइट, यस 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 सर, कितना मैग्नीट्यूड है चार्ज का उससे लेना देना है, चार्ज वैल्यू छोटा है तो फोर्स कम है, ऑफ कोर्स बड़ा चार्ज है तो फोर्स ज्यादा है, राइट, एंड डायरेक्शन तो प्लस और माइनस से डिसाइड होता है, आई होप इट इज वेरी क्लियर बच्चा, यस सर, यस सर, तो इसका मतलब पक्का है, इसका मतलब पक्का है कि सपोज हमारे पास पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज, और वो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन में मूव हो रहा है, बच्चा दिमाग में बिठाओ मैं क्या बोल रहा हूं, इलेक्ट्रिक फील्ड है, सॉरी पॉजिटिव चार्ज है और वो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन में मूव हो रहा है, तो डोंट यू थिंक उसके ऊपर जो फोर्स लगेगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन में ही लगेगा, इसका मतलब उसका काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा, यस सर, बराबर है बच्चा, यस यस, अभी सपोज वो ऑपोजिट गया, ऑपोजिट इलेक्ट्रिक फील्ड का ऑपोजिट, देन काइनेटिक एनर्जी कम होगा, राइट, कम होगा, यस यस, मतलब बेसिकली इलेक्ट्रिक फील्ड का वजह से काइनेटिक एनर्जी ऑफ द चार्ज डेफिनेटली इट विल चेंज, राइट, यस यस सर, यस सर, एंड ऑब्वियसली फोर्स है तो फोर्स को आप एफ इज इक्वल टू एम ए लिखा, तो ऑब्वियसली यू विल हैव F is equal to QE, तो F को MA लिखा, तो A will be QE upon M, मतलब ये straight line में जा रहा है तो accelerate भी होगा, बराबर है ना? Yes sir. Yes. Fine. बच्चा आप इतना याद रखो, आपका syllabus case है, मतलब ये cases तो मैंने बहुत बताया, तो जब charge stationary है या moving है, तो electro field, electro, you know, electric field में जो force लगता है, वो F is equal to QE, right? चार्ज पॉजिटिव है तो एफ और ई का डायरेक्शन सेम है, चार्ज नेगेटिव है तो एफ और ई का डायरेक्शन ऑपोजिट है, इज इट ओके, यस सर, यस सर, यस सर, ओके फाइन, अभी बात करेंगे बच्चा मैग्नेटिक फील्ड का, राइट, सो द फोर्स एक्टिंग ऑन ए पार्टिकल having charge q and charge q moving with velocity v
velocity v. इन एन एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, तो मैग्नेटिक फील्ड है तो उसका मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ बी ले रहा हूं, इज गिवन बाय. बच्चा मान लो सो हमारा पास एक चार्ज है, चलो मैं मेंशन नहीं कर रहा हूं पॉजिटिव है कि नेगेटिव, राइट. बच्चे आपको ये सिचुएशन समझ में आया? यस सर. यस ये समझ में आया राइट, कुछ कंफ्यूजन नहीं है राइट? नो. हाँ तो कंफ्यूजन नहीं है तो मैं खाली बच्चा एक ही चार्ज ले लूंगा, ठीक है, और उसका वैल्यू क्यू लेता हूं और ये रेस्ट पे, ठीक है. एंड इधर भी मैंने एक ही चार्ज लिया, दैट इज मैंने उसको क्यू लिया, एंड ऑफ कोर्स इट इज मूविंग विद वेलोसिटी वी एंड इट्स मूविंग. अभी आपको सिचुएशन पता है पॉजिटिव के लिए क्या होता है नेगेटिव के लिए क्या होता है, बट डायग्राम में कंफ्यूज नहीं करना है, इसके लिए खाली इतना ही बना रहा हूं. मतलब चार्ज स्टेशनरी होने दो या मूविंग होने दो, फोर्स यही लगेगा क्यू ई. इज इट ओके? यस सर. फाइन बच्चा देखो अभी इधर भी वैसे ही करेंगे. बच्चा एक चार्ज है राइट, स्टेशनरी है, इट इज एट रेस्ट एंड मैग्नेटिक फील्ड है इधर. एंड सेकेंड सिचुएशन में होगा इधर मैग्नेटिक फील्ड है एंड ऑब्वियसली चार्ज मूव हो रहा है, ठीक है. दिस इज चार्ज क्यू, चार्ज क्यू एंड इट्स मूविंग विद सम वेलोसिटी दैट इज वी. इज इट ओके बच्चा? यस. मूविंग. हाँ अभी ध्यान से सुनो बच्चा, जब चार्ज रेस्ट पे है तो आपको पता है इट प्रोड्यूसेस ओनली इलेक्ट्रिक फील्ड. विल इट प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड बच्चा? नो. तो जब वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं करता है तो उसको हम लोग एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे, विल इट मेक एनी डिफरेंस? नो. नो. सो अल्टीमेटली देयर इज नो डिफरेंस एंड हियर द फोर्स विल बी जीरो. इज इट ओके? Is it okay, bachcha? Yes, sir. Yes, yes, sir. Yes, sir. Fine. Bachcha, idhar aao. Dekho, idhar not equal to zero, idhar not equal to zero. But idhar, dekho, moving charge, it produces electric field as well as magnetic field. Yes. Yes. So ultimately, iska magnetic field, ye magnetic field interact karega aur isko force lagega. Iska matlab, idhar force act hoga. Is it okay? Yes, sir. Yes. Sir, ye force wala part repeat karo na. Yes, sir. Dekho. Moving charge, moving charge, moving charge produces electric field as well as magnetic field. तो इसका magnetic field external magnetic field के साथ interact करेगा. तो and external magnetic field का वजह से moving charge को force लगेगा. बच्चा समझा? Yes sir. Yes sir. Right. तो मतलब simple है बच्चा. देखो मेरे को electric field में रखा तो मैं खुद इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता हूं तो मेरे को फोर्स लगेगा, नहीं तो नहीं लगेगा. मैं खुद मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता हूं तो मेरे को मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो मेरे को फोर्स लगेगा, नहीं करता हूं तो नहीं लगेगा, राइट? यस. इज इट ओके? एवरीबॉडी फॉलोड? यस सर. यस. हां बच्चे जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया दे फाउंड दैट ये जो फोर्स है, ये जो फोर्स है ये वाला, इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज. एक्सपेरिमेंट किया तो देन दे ऑल्सो फाउंड दैट इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू वी है. देन दे फाउंड दैट इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मैग्नेटिक फील्ड ऑल्सो. देन दे ऑल्सो फाउंड दैट इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू साइन थीटा, वेयर थीटा इज गोइंग टू बी द एंगल बिटवीन वी एंड बी. चार्ज तो स्टेशन यू नो क्या बोलते हैं स्केलर है एंड ये दोनों वेक्टर है, इन दोनों का बीच में डेफिनेटली कुछ एंगल होगा. इसका मतलब इट डिपेंड्स ऑन साइन थीटा. बच्चा समझा? जब सबको आपस में कंबाइन किया तो यू विल गेट एफ इज इक्वल टू क्यू वी बी साइन थीटा. यस और नो? यस सर. राइट. अभी ऑब्वियसली के आता है, के का वैल्यू वन ही आता है, तो वी विल गेट एफ इज इक्वल टू क्यू वी बी साइन थीटा. एवरीबॉडी फॉलोड अप टू दिस पंच? बच्चा इसको जब आप ठीक से देखेंगे डोंट यू थिंक इट इज इन द फॉर्म ए बी साइन थीटा? यस.
इसका मतलब फोर्स वेक्टर है, चार्ज बाहर, वी बार क्रॉस बी बार ये होगा एक्सप्रेशन फॉर फोर्स इन मैग्नेटिक फील्ड. इज इट ओके? यस यस सर. अभी बच्चा अभी बात करते हैं. अभी मेरे को ये बताओ, ये वी क्या है? वेलोसिटी. पक्का ना? यस सर, वेलोसिटी है. यस सर, वेलोसिटी बराबर है. वेलोसिटी है बच्चा. इधर इधर वेलोसिटी कितना है? जीरो जीरो जीरो. बात का खत्म ना बच्चा. वी जीरो एफ जीरो. यस यस यस. Everybody followed up to this much? Any confusion? No, sir. Okay. No. इधर mention कर रहा हूँ where theta is angle between of course V bar and B bar. Sir, हाँ बोलो बच्चा. इसका confusion तो ये हो जाएगा, rest का जो force नहीं लगता. हाँ rest में force नहीं लगता है, वो तो हमको पता है ना. तो सर वो जो डायग्राम इसके पहले आपने बोला था मैग्नीट्यूड में इक्वल रहेगा, वो फोर्स लगेगा दोनों चार्ज पे. क्या मूविंग और रेस्ट दोनों पे उतना ही, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड उतना ही. हाँ बच्चे इधर अलग, ये अलग है, ये अलग है. ये इलेक्ट्रिक फील्ड का बात हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड का बात हो रहा है. इस पे तो फोर्स रेस्ट पे होने दो, क्योंकि चार्ज रेस्ट पे होने दो, स्टेशनरी हो तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो उतना ही प्रोड्यूस करता है. मतलब ऐसा नहीं है कि मैं चार्ज को भगाओ इलेक्ट्रिक फील्ड वो ज्यादा प्रोड्यूस करेगा, ऐसा नहीं है. वो उतना ही इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा जितना वो स्टेशनरी में करता है. इसके लिए उसको पर फोर्स रेस्ट पे ही उतना लगेगा, मूविंग में उतना लगेगा. राइट? यस सर. बच्चा हम लोग को फोर्स का इक्वेशन मिल गया दोनों का, इलेक्ट्रिक फील्ड का एज वेल एज मैग्नेटिक फील्ड का. बराबर है? यस यस सर. फाइन बच्चा, ये लिखो आप. मतलब बेसिकली ये लॉरेंस फोर्स में फर्स्ट हम लोग ने इलेक्ट्रिक फोर्स के बारे में बात किया, नेक्स्ट हम लोग ने मैग्नेटिक फोर्स का बात कर रहे हैं. आप चाहे तो इधर लॉरेंस फोर्स का नीचे फर्स्ट इलेक्ट्रिक फोर्स लिखो, चलेगा. एंड ये आता है सेकंड मैग्नेटिक फोर्स, देन दोनों को कंबाइन करेंगे तो आपको लॉरेंस फोर्स मिलेगा. कुछ आइडिया आ रहा है ना आपको? यस यस सर. यस सर, थोड़ा ब्लर है. नहीं बच्चा दिख रहा है? आई थिंक दिख रहा है अभी, देखो. यस ओके, कंप्लीट करो बच्चा.
डन सर. इज एवरीबॉडी फिनिश्ड? यस सर डन. ओके फाइन. तो अभी ये जो फोर्स है, मैग्नेटिक फोर्स के इक्वेशन जो मिल रहे हैं उसके बारे में थोड़ा बात करेंगे, क्योंकि हम लोग को अभी खाली फॉर्मूला मिला है. ठीक है, रब कर दो. राइट? यस सर. ठीक है. यस सर. अभी मुझे एकदम ध्यान से सुनना है, ठीक है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाला. देखो, सो हम लोग को जो इक्वेशन मिला, F bar is equal to Q in bracket V bar cross B bar. तो मतलब F bar is equal to Q V bar cross B bar. इसका मतलब इसको expand किया मैंने. देखो magnitude में लिखा तो आप लिखेंगे Q V B sin theta. वो तो बराबर है. But don't you think, suppose मैंने vector का terms में लिखा तो obviously इधर मेरे को n cap लिखना पड़ेगा. और n cap F bar का direction क्या रहेगा बच्चा? Same रहेगा, right? N cap it's a unit vector. Unit vector in the direction of force. In the direction of force. बराबर है? Yes, sir. हाँ. बच्चा अभी हम लोग को थोड़ा बहुत प्रॉपर्टी पता है. थोड़ा बहुत मतलब जब मैं A bar cross B bar is equal to C bar लिखता हूं तो A cross B तो A B sin theta n cap सी बार होता है. बराबर है ना बच्चा? यस सर. यस. सो क्रॉस का मतलब क्या होता है वाले में बच्चा? जब आपका जो रिजल्टेंट आपका आता है ए बार और सी बार दोनों एक दूसरे से परपेंडिकुलर रहेगा, और बी बार और सी बार है ये भी एक दूसरे से परपेंडिकुलर होगा. राइट? यस सर. यस सर. ए और बी बार का बीच में एंगल थीटा होता है. इसका मतलब सपोज ए बार है एंड ए बी बार है. So, आपने A क्रॉस B किया है तो आपको क्या करना है? राइट हैंड रूल यूज करके कर्ड फिंगर को A टू B मूव करना है. कर्ड फिंगर को आप ट्राई कर सकते हो. A टू B तम जिधर दिखाता है बच्चा तम वो आपका फोर्स का डायरेक्शन होगा या C बार का डायरेक्शन होगा. बराबर है? यस. यस. समझ में आया? राइट? यस. यस. ठीक है. तो यही लॉजिक से पहला मैं कंसिडर करता हूं फॉर पॉजिटिव चार्ज. पॉजिटिव चार्ज, राइट? सपोज चार्ज पॉजिटिव है तो आपको F बार इज इक्वल टू प्लस क्यू V बार क्रॉस B बार. मतलब सपोज आपको इधर V बार है एंड ए B बार है. चलो इसको उल्टा कर, मूव करने में इजी होगा. तो ये B बार है. समझ में आ रहा है ना? तो V क्रॉस B है मतलब कर्ड फिगर है ना बच्चा, राइट हैंड लेना है. कर्ड फिंगर को V2 मूव करना है ऐसा. V2 अभी बच्चा तम किधर दिखता है? देखो मेरे को बताओ किधर दिख रहा था? आउटवर्ड. आउटवर्ड्स. सपोज ऐसा है, सपोज ऐसा है थोड़े दिन के लिए अपवर्ड्स होगा. यस सर. मतलब ये होगा आपका फोर्स का डायरेक्शन. इज इट वेरी क्लियर? यस. इसका मतलब फोर्स विल बी परपेंडिकुलर टू वी बार होगा एज वेल एज फोर्स विल बी परपेंडिकुलर टू बी बार भी होगा. इज इट ओके? यस. यस. मान लो बच्चा फॉर नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज तो नेगेटिव चार्ज में क्या होगा बच्चा? आपका फॉर्मूला तो वही आएगा, दैट इज एफ बार इज इक्वल टू क्यू वी बार क्रॉस बी बार. बट सिंस द चार्ज इज नेगेटिव यू विल राइट माइनस क्यू हियर. तो मतलब डायरेक्शन V क्रॉस B का ऑपोजिट है, राइट? तो मतलब ये V बार है एंड ये B बार है, राइट? तो अभी भी वही करना है आपको. आपको थीटा V टू B लेना है. तो आपका थंब किधर दिखता है बच्चा? ऊपर दिखता है, राइट? यस. बट नेगेटिव चार्ज है तो ऑब्वियसली उसका ऑपोजिट लेना है. दैट इज गोइंग टू बी द एक्सप्रेशन फॉर फोर्स. आई होप इट इज वेरी क्लियर. यस. यस सर. And either B, F bar is perpendicular to V bar and F bar is perpendicular to B bar. वो हमेशा रहेगा magnetic field. I hope it is very clear. Yes. Fine. So, बच्चा, any confusion here? Everybody got the point? Yes. Yes. Yes, sir. ठीक है बच्चा, अभी इसमें थोड़ा cases discuss करेंगे. मान लो case number one. Suppose हमारा जो charged particle है
वो पैरेलल टू द मैग्नेटिक फील्ड गया, राइट? चार्ज्ड पार्टिकल इज मूविंग पैरेलल टू द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. मतलब ये भी नहीं बोल रहा हूं कि इन द डायरेक्शन है कि ओपोजिट डायरेक्शन में, मैं बोल रहा हूं पैरेलल. इसका मतलब दोनों कंसिडरेशन में आएगा, बराबर है? यस सर. यस सर. मतलब ऐसा सिचुएशन में, ये मैग्नेटिक फील्ड है तो चार्ज हमारा, ये चार्ज है सपोज, तो ऐसा भी मूव हो सकता है और चार्ज हमारा ऐसा भी मूव हो सकता है, राइट? सो आपको थीटा एक तो जीरो हो सकता है, नहीं तो 180 हो सकता है. 180. बट हम लोग को टेंशन ही नहीं है क्योंकि साइन जीरो भी जीरो है, साइन 180 भी जीरो है. इसका मतलब फोर्स जो है इधर जीरो. जीरो मतलब जब भी चार्ज इन द डायरेक्शन ऑफ फील्ड गया या ऑपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ फील्ड गया तो उसको कुछ फोर्स नहीं लगता है, दैट फोर्स विल बी जीरो. इज इट ओके? यस यस यस. मान लो बच्चा केस नंबर टू. सपोज चार्ज स्टेशनरी है, तो मैंने डिस्कस किया है, राइट? इफ चार्ज इज स्टेशनरी, इफ चार्ज इज स्टेशनरी एंड इट इज इन मैग्नेटिक फील्ड, राइट? तो बी इज नॉट इक्वल टू स्टेशनरी, चलो इन मैग्नेटिक फील्ड, इन एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड. इसका मतलब हमारा बी का वैल्यू जीरो नहीं है, बट वी का वैल्यू तो जीरो है, तो फोर्स क्या होगा बच्चा? जीरो है. जीरो. कुछ भी होने दो, कुछ भी, एनी मैग्नेटिक फील्ड, स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग, नथिंग विल हैपन, इट विल बी जीरो, राइट? यस. यस सर. फाइन. केस नंबर थ्री. बच्चा मेरे को ये बताओ, फोर्स एंड मैग्नेटिक फील्ड का बीच में, सॉरी वेलोसिटी का बीच में एंगल कितना है? 90. राइट. सो एफ बार is always perpendicular to V bar, right? So इसका मतलब suppose इसका मैंने dot product निकाला, क्या मिलेगा आपको? F bar dot V bar will be equal to F V cos 90, right? Yes. और cos 90 तो zero ही है, तो मतलब ultimately आपको zero होगा, right? Yes. Yes, sir. Yes, sir. अभी बच्चा देखो, F dot V, velocity is displacement upon time है, बराबर है? Yes. Yes. इसका value zero मिल रहा है, इसका मतलब dt को मैंने इधर लेके आया, इधर, तो dt into zero will be zero, तो F dot dx zero है, इसका मतलब work done zero है ना? Yes, sir. Yes, sir. मतलब magnetic field में चार्ज के ऊपर कभी भी वर्क डन नहीं होता है, क्योंकि वर्क डन का वैल्यू इधर क्या होता है? जीरो होता है, राइट? यस. यस. सो आई मीन इफ दिस इज द केस, इट मींस एफ बार इज परपेंडिकुलर टू डिस्प्लेसमेंट, मतलब डी एक्स बार है. सो आई कैन मेंशन हियर, फोर्स इज ऑलवेज परपेंडिकुलर टू डिस्प्लेसमेंट. Perpendicular to velocity, मतलब it is perpendicular to displacement रहेगा, right? Yes. Therefore, no work या no work is done by the magnetic force on moving charges, right? Yes. Yes, sir. Magnetic force will never या will ऐसा लिखता हूं, द वर्क डन बाय मैग्नेटिक फोर्स ऑन मूविंग चार्ज इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो. इज इट ओके? यस. यस. बच्चा ये एकदम इंपॉर्टेंट पॉइंट है. मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड में काइनेटिक एनर्जी बढ़ता है, बट मैग्नेटिक फील्ड में काइनेटिक एनर्जी नहीं बढ़ता, इट विल रिमेन्स द सेम. इज इट ओके? यस. यस सर. मतलब बच्चा इसका वजह से क्या होगा, वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज हो सकता है, बट उसका मैग्नीट्यूड कभी चेंज नहीं हो सकता है, राइट? यस. यस.
So due to magnetic field, the direction of velocity may change. But magnitude of velocity will never change. Remains the same. Yeah, magnitude of velocity remains the same. Otherwise, no change. But sir, ye point clear hai? Any confusion? No, sir. Sir, dot okay. product ya nahi samjha sir, dot product. Bachcha, dot product. मेरे को ये बताओ बच्चा, फोर्स वर्क डन का फॉर्मूला क्या है बच्चा? फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, राइट? यस. अभी इधर फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम क्या होता है? वेलोसिटी. हाँ, इसका मतलब डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी का डायरेक्शन सेम होता है. इन शॉर्ट खत्म हो गया ना बात? यस सर, समझा. हाँ फाइन बच्चा, कंप्लीट करो. मतलब वर्क डन फाइंड करने का था, इसलिए डॉट प्रोडक्ट लिया. हाँ, वेलोसिटी ले लिया क्योंकि वेलोसिटी का डायरेक्शन और डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन सेम है ना इसके लिए. यस सर. यस सर. सर हाँ, फील्ड और वेलोसिटी. हाँ बोलो बोलो सर. फर्स्ट ये राइट लेफ्ट साइड में मैग्नेटिक फील्ड और वेलोसिटी में थीटा का जो एंगल है वो मैक्सिमम और मिनिमम कितना हो सकता है? मैक्सिमम मिनिमम ऐसा क्या बोल रहे हो? मतलब 0 से 180 मतलब 360 तक घूम सकता है, बराबर ना? और अपना फिंगर का राइट हैंड थंब. मतलब एग्जैक्टली किसका बात कर रहे हो बच्चा? फर्स्ट केस का, सेकंड केस का, कौन सा? सर फर्स्ट केस का राइट हैंड थंब रूल में. फर्स्ट केस का राइट एंड थंब रूल. सर स्क्रीन ऑफ. हाँ हाँ बच्चों, मैं कर रहा हूँ. हाँ बोलो बच्चे, क्या बोल रहे थे आप? सर फर्स्ट केस का मैग्नेटिक फील्ड और जो वेलोसिटी है के बीच में जो थीटा है उसका मैक्सिमम और कितना हो सकता है? मतलब मैक्सिमम वैल्यू कितना हो सकता है ये बता रहे हो, बराबर है? यस सर. बच्चा मैक्सिमम वैल्यू 360 हो सकता है. ओके सर, समझ में आ रहा है ना लॉजिकली? यस. देखो मैग्नेटिक फील्ड इधर है ऐसा, तो वेलोसिटी इधर 30 डिग्री, वेलोसिटी इधर 90, 120, 180, 220, 270, 300, 360 घूमेक, राइट? यस सर. Force is always perpendicular to the displacement. Therefore, the work done by magnetic force on moving charge is always equal to zero. Right.
सर लास्ट पॉइंट एक्सप्लेन करो ना बच्चा, लास्ट पॉइंट ये बोल रहा हूँ, देखो फोर्स का वजह से डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी चेंज हो सकता है, राइट, क्योंकि फोर्स और वेलोसिटी का डायरेक्शन अलग है, तो रिजल्टेंट डायरेक्शन अलग हो सकता है ना? यस सर, बट मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी वही रहेगा, मतलब 5 मीटर पर सेकंड है तो उतना ही होगा। यस सर, बच्चा समझा, सबको समझ में आया, राइट? यस हाँ, बोलो बोलो। वर्क डन का एक्सप्लेन करो ना। बच्चा वर्क डन का फॉर्मूला क्या है? फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट है, एंड डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन और वेलोसिटी का डायरेक्शन सेम है, तो इधर हमको पता चल रहा है कि फोर्स और वेलोसिटी परपेंडिकुलर है, इसका मतलब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट भी परपेंडिकुलर है, तो वर्क डन जीरो है। यस सर, समझा। बच्चा डन, एवरीबडी रिटन कंप्लीटेड? यस। बच्चा ये पॉइंट को फिर से हाईलाइट कर रहा हूं, देखो ये वाला। बच्चा देखो वेलोसिटी इधर है, मान लो कि फोर्स इधर लग रहा है, इधर, तो ऑब्वियसली ये डिवेट होगा ना पार्टिकल, तो जब वो डिवेट हुआ तो उसका वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज हुआ, बट मैग्नीट्यूड जो है वो चेंज नहीं होगा क्योंकि वर्क डन ही नहीं इधर। यस, बराबर है। यस यस सर, फाइन देन। बच्चा ये लास्ट लेक्चर है या कि और एक लेक्चर है? लास्ट, लास्ट, ठीक है। तो इधर तक सबको समझ में आया? एनी कंफ्यूजन? नो नो सर। फाइन, सो एक एसआई यूनिट का पार्ट है बी का, वो हम लोग नेक्स्ट टाइम करेंगे, और इसको कंबाइन करके हम लोग जब इक्वेशन लिखेंगे तो लॉरेंस फोर्स मिलता है।